अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मेरा इस यूट्यूब चैनल द महापुरुष होम्योपैथी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आप लोगों को सर्दी, खांसी और बुखार के बारे में कुछ जानकारी दूंगा और उसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन भी बताऊंगा। तो जो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। पहले हम जानते सर्दी, खांसी, बुखार होने के कारण और आपके शरीर में किसी तरह की वायरल इन्फेक्शन चल जाती है तो उस कंडीशन में आपको इस तरह की समस्या दिखाई देगी। साथ साथ आप बहुत ज़्यादा ठंडे मौसम में रहती है, आपके शरीर में ठंड लग जाती तो उस कंडीशन में आपको इस तरह की समस्या दिखाई देगी। और आप बहुत ज़्यादा धूप में रहते हैं, बहुत ज़्यादा धूप में काम करते तो उस कंडीशन में भी आपको इस तरह की समस्या दिखाई देगी। साथ साथ ठंडा पानी पी लेते तो उस कंडीशन के लिए भी आपको सर्दी, खांसी, बुखार से समस्या दिखाई देगी। अब हम चलते हैं बुखार के सिम्टम्स तरफ। आपकी शरीर बहुत ज़्यादा गर्म रहेगी, आपको साथ साथ आपकी शरीर में ये बहुत ज़्यादा दर्द हो गया, आपकी सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो गया, आपकी आँख में बहुत ज़्यादा जलन होगी, आपकी उल्टी आने की महसूस होगी, साथ साथ आपकी कॉन्स्टिपेशन की समस्या दिखाई देगी। अब हम चलते हैं सर्दी, खांसी के सिम्टम्स तरफ। आपको बहुत ज़्यादा खांसी आएगी, साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा घबराहट होगी, सांस लेने में दिक्कत होगी, साथ साथ आपको छींकी आएगी, आपकी नाक बहेगी, साथ साथ आपकी सर में दर्द, आपकी फेफड़े में बहुत ज़्यादा दर्द होगी, आपकी गले जो है वो सूख जाएगी। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन तरफ। तो इसके लिए हम लोगों को एक कॉम्बिनेशन के बारे में कुछ जानकारी देंगे और इस कॉम्बिनेशन में कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन निकली है उसके बारे में जानकारी देंगे। तो इस कॉम्बिनेशन का नाम है फीवर कफ कॉम्बिनेशन। तो इस फीवर कफ कॉम्बिनेशन में 4 होम्योपैथिक मेडिसिन डाली हुई है। इसमें पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है बेलोडोना 30, दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है एकोनाइट 30, तीसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है ब्राउनिया 30, चौथी होम्योपैथिक मेडिसिन है जेलस्पियम 30। इस चारों होम्योपैथिक मेडिसिन इस फीवर कफ कॉम्बिनेशन में मिली हुई है। अगर आपकी आसपास में किसी तरह की होम्योपैथी शॉप रहती तो उस पर आपको जाना होगा, जाके इस कॉम्बिनेशन को आपको तैयार कर लेना होगा। और तैयार करने के बाद आपको इस होम्योपैथिक मेडिसिन को दिन में 3 से 4 बार यूज करना होगा। 2 बूंद अपने जुबान पे यानी कि आपको टंग में लेना होगा। अगर आपकी सर्दी, खांसी, बुखार आपकी ये बहुत ज़्यादा रहती तो इस मेडिसिन को आपको दिन में 6 से 7 बार यूज करना होगा। और आहिस्ता आहिस्ता अगर आपकी सर्दी, खांसी एक कम हो जाती तो आपको मेडिसिन भी यूज करना कम कर देना होगा। इस कॉम्बिनेशन के लिए जो 4 होम्योपैथिक मेडिसिन में बताई तो ये 4 होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही अच्छी इस सर्दी, खांसी, ये बुखार के लिए। इस कॉम्बिनेशन को आपको एक 30 ml फाइल में आपको मिलना होगा होम्योपैथी शॉप में। तो इस मेडिसिन को यूज करने से अगर आपकी सर्दी, खांसी, बुखार कम हो जाती है तो इस मेडिसिन को आपको बंद कर देना होगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ साथ नीचे कमेंट कीजिए, अपने दोस्त के साथ, अपने फैमिली मेम्बर के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और आप मेरे इसमें पहली बार है तो ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दिए। मैं ऐसे ही होम्योपैथी से रिलेटेड वीडियो लाता हूँ, तो उसे देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थैंक यू।